लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। मानसून, हो जाएं आप सावधान, आज इन राज्यों में होगी ना रुकने वाली भारी बारिश। दोस्तों, इस समय मानसून देश के लगभग हर हिस्से में पहुंच चुका है। इसके कारण जिन क्षेत्रों में सामान्य बारिश हुई है उन क्षेत्रों के लोगों के चेहरे पर खुशी साफ देखी जा सकती है, किंतु जिन क्षेत्रों में लगातार भारी बारिश हुई है वहां के लोगों के चेहरे पर निराशा साफ झलकती है, क्योंकि इन क्षेत्रों में बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई है। इसके कारण लोगों के घरों, फसलों आदि को भारी नुकसान पहुंचा है। रविवार मौसम विभाग द्वारा बताया गया है कि रविवार को उत्तराखंड, कर्नाटक, केरल, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर तथा तमिलनाडु में बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, दिल्ली व हरियाणा में जमकर बारिश हो सकती है। ना रुकने वाली बारिश। मानसून विभाग ने चेतावनी जारी करते हुए बताया है कि आज उत्तराखंड और पूर्वी उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों में ना रुकने वाली भारी बारिश होने की संभावना है। अर्थात उत्तराखंड और पूर्वी उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों में रविवार को लगातार बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा मौसम विभाग ने बताया है कि बिहार, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल और कर्नाटक के तटीय क्षेत्रों में लगातार भारी बारिश हो सकती है। हमसे पूछे मित्रों, कृपया इस पोस्ट को अधिक से अधिक आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर जरूर शेयर करें, ताकि अन्य लोगों को भी इस जानकारी का सही समय पर पता चल सके। यदि आप इस जानकारी से संतुष्ट हैं तो कृपया आप इसे लाइक जरूर करें।